أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون صدق الله العلي العظيم سورة دخان سورہ دخان 44 نمبر کا 44 نمبر کا سورہ ہے اور یہ سورہ مکے میں نازل ہوا. مکے اور مدینے میں جو سورے نازل ہوئے ان کا فرق میں پہلے آپ کی خدمت میں بیان کر چکا ہوں. جتنے مکی سورے ہیں ان میں جو گفتگو ہے وہ زیادہ تر گفتگو اعتقاد سے متعلق ہے, عقیدے سے متعلق ہے. اللہ کی وحدانیت ہے, رسول اللہ کی رسالت ہے, قیامت ہے, وغیرہ وغیرہ. اور جتنے مدنی سورے ہیں ان سوروں میں جو گفتگو ہے وہ احکام سے متعلق ہے. اس لیے کہ مکے میں کوئی بھی حکم نہیں آیا ہے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, خمس, جہاد, یہ سارے احکام جب رسول اللہ مکے سے مدینہ ہجرت کر کے آئے ہیں تب آنا شروع ہوئے ہیں. اسی وجہ سے جتنے مکی سورے ملیں گے آپ کو ان میں جو گفتگو ملے گی وہ آخرت سے متعلق ملے گی, اللہ کی وحدانیت سے متعلق ملے گی, اللہ کی عدالت سے متعلق ملے گی, رسول اللہ کی رسالت سے متعلق ملے گی. اور جو مدنی سورے ہیں یعنی جو مدینے میں نازل ہوئے ہیں ان میں آپ کو اخلاقیات ملیں گے, نماز کا بیان. کیونکہ اب کیا تھا, اب ان کو اسلام نہیں بتانا ہے, اب ان کو احکام سمجھانے ہیں کہ تم ایمان تو لے آئے ہو لیکن دیکھو اب نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, خمس نکالو, حج کرو اور اخلاقیات کی اصلاح. اس طریقے سے یہ مکے اور مدنی سوروں کا فرق ہے. تو یہ سورہ مکے میں نازل ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گفتگو جو ہے وہ کیا ہے, عقیدے سے متعلق ہے. حم میم یہ حروف مقطعات ہیں. اس سے پہلے بھی کئی سوروں میں انہی حروف مقطعات کے ذریعے سے گفتگو ہوئی ہے اور اس کے متعلق آپ کی خدمت میں ایک جملہ عرض کر چکا ہوں کہ حقیقت میں حروف مقطعات کا آج تک کوئی ترجمہ نہیں کر سکا ہے اور یہ ایک طریقے سے کوڈ ورڈ ہیں
अल्लाह के रसूल और अल्लाह के दरमियान, या अल्लाह जाने या उसका रसूल जाने। आप इसी वजह से आप फारसी तर्जुमा उठाओ, उर्दू तर्जुमा उठाओ, गुजराती तर्जुमा उठाओ, अंग्रेजी तर्जुमा उठाओ, जहां के ऊपर भी हरूफ मुकत्तियात हैं तो वहां के ऊपर आपको नीचे तर्जुमे में वही मिलेगा। मसलन यहां के ऊपर है हाम मीम, तो अब तर्जुमे में भी पहले हाम मीम ही मिलेगा, उसका तर्जुमा नहीं मिलेगा। अब उसके बाद मसलन वल किताबिल मुबीन, अब ये यहां से तर्जुमा शुरू होगा, ये रोशन किताब की कसम, हाम मीम इस रोशन किताब की कसम, हमने इस कुरान को एक मुबारक रात में नाजिल किया है। यही वजह है कि शब कद्र, इस सूरह दुखान को शब कद्र में पढ़ने की बहुत ज्यादा फजीलत वारिद हुई है कि जो सूरह शब कद्र में पढ़ने की ताकीद की गई है उनमें से एक सूरह सूरह दुखान भी है। क्यों? इसलिए कि खास तौर पर इसमें अल्लाह ताला ने कुरान के नाजिल होने का जिक्र किया और शब कद्र का जिक्र किया है कि ये रोशन किताब की कसम, हमने इस कुरान को एक मुबारक रात में नाजिल किया है, हम बेशक अजाब से डराने वाले थे। उस रात में तमाम हिकमतों मसलहत के उमूर का फैसला किया जाता है। किस रात में? जिस रात में कुरान नाजिल हुआ है। ये कौन सी रात है? ये शब कद्र है। अब इसके मुतालिक थोड़ी सी तफसीर आपकी खिदमत में बयान कर दूं ताकि बात और वाजह हो जाए। ये जो आप दूसरी आयत में इरशाद हुआ कि इस रात में हिकमत और मसलहत के उमूर, उमूर यानी फैसले, ये तय होते हैं। बाज मुफस्सरीन का ख्याल है कि अम्र हकीम से मुराद साल भर के मुकद्दरात का फैसला है। मुकद्दरात का मतलब जो हमारी तकदीर में हो, जो हमारे मुकद्दर में अल्लाह को लिखना हो, उसका फैसला शब कद्र में होता है कि इंसान रिस्क और सेहत और मर्ज, राहत और तकलीफ, सब का फैसला इसी शब कद्र में हो जाता है और ये रब्बुल आलमीन अपने इल्म की बिना पर करता है। जाहिर बातें वो तो आलिमुल गैब है, लिहाजा जब वो आलिमुल गैब है, जाहिर बातें सबका जानने वाला, आगे पीछे सबका पता है उसको, लिहाजा उसी इल्म की बुनियाद के ऊपर कि ये मेरा बंदा, ये जो आज की रात में मेरी बारगाह में आया है या इसने मुंह मोड़ा है, तो इसकी बुनियाद पर आगे इसके जिस्म, इसकी रूह पर क्या असर होने वाला है और इसकी जिंदगी कैसे चलने वाली है, उसी के मुताबिक अल्लाह उसके लिए फैसला करता है, उसके मुकद्दरात तय करता है। यह रब्बुल आलमीन अपने इल्म की बिना पर करता है कि बंदा ऐसे आमाल अंजाम देने वाला है, वरना कोई ऐसा नहीं कि उस दिन, हम बाज लोग मुकद्दर का मतलब समझते हैं मजबूरी कि क्या करें, अल्लाह ने हमारे लिख ही दिया है तो फिर हमारा क्या करें, हम लिख दिया। देखिए मुकद्दरात दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं गैर हतमी और एक होते हैं हतमी। गैर हतमी जो मुकद्दरात हैं वो तब्दील हो सकते हैं। आप सफर में जा रहे थे, एक्सीडेंट हमारी किस्मत में और हमारी तकदीर में लिखा हुआ था, लेकिन हमने चलते वक्त सबका दे दिया, ये टल गया, ये टल गया ये, या कोई और ऐसा कोई हमसे नेकी हमसे हुई या ऐसा कोई अच्छा काम हुआ जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने हमको इससे बचा लिया, या कुछ गलत होने वाला था, हमारी कोई अच्छाई ऐसी थी जिसकी वजह से वो गलत से हम रुक गए। ये वो मुकद्दरात हैं कि जिनमें बंदा अपने आमाल, अपने अखलाक और खैर व खैरात की बुनियाद पर तब्दीली करवा सकता है और वो तब्दील होते रहते हैं, ये तब्दील होते रहते हैं। एक मुकद्दरात होते हैं कि जो हतमी है, हतमी में हमारा कोई दखल नहीं है, जैसे मौत और जिंदगी का जो जो हतमी मौत है, एक तो ये है कि भाई इंसान, मैंने बताया कि जैसे एक्सीडेंट होने वाला था हम बच गए, लेकिन एक फिक्स टाइम है, उस हतमी वक्त का इल्म अल्लाह को है, तो हम ये जो गैर हतमी है इसको हम अपने लिहाज से आगे पीछे करवा सकते हैं, लेकिन हतमी में हम, हमारा कोई दखल नहीं है। या अब हतमी में ये जमीन है, आसमान है, चांद है, सूरज है, बाकी दुनिया का पूरा निजाम है, ये सब अल्लाह ताला के हतमी फैसलों में से हैं, वरना सब का वजूद इंसानी आमाल के जेर असर होता है और खुदा बिला सबब किसी को मुब्तलाए जहमत
या मुब्तलाए तकलीफ नहीं करता है। अगर जहमत में पड़ा है इंसान तो भी कोई ना कोई सबब है, कोई ना कोई रीजन है। अगर हम आराम में हैं तो भी कोई ना कोई सबब और कोई ना कोई रीजन है। दूसरे हजरात की नजर में अम्र हकीम अहकाम इलाहिया का नाम है। दूसरे हजरात का मतलब यानी जो दूसरे मुसलमान हैं उनकी नजर में अम्र हकीम से मुराद अहकाम इलाहिया का नाम है कि जब इस रात में कुरान का नजूल हुआ है तो इसके मानी यह है कि तमाम बाहिकमत उमूर की वजाहत इसी रात में कर दी गई है। ये मुसलमानों का नजरिया है। लेकिन हमारा जो मैंने अर्ज किया कि मुकद्दरात दो तरीके के होते हैं, एक वो मुकद्दरात है जिस तरीके से शब कद्र है, भाई शब कद्र में आप ये क्यों कहा जाता है आज की रात आमाल करो ताकि तुम्हारा मुकद्दर अच्छा हो। मुकद्दर अच्छा हो क्यों? यानी आज तुम चाहो तो दुआ के जरिए से हो सकता है कुछ खराबियां तुम्हारे अंदर बुराइयां लिखी हुई हों, लेकिन अगर तुम इस रात में बैठ के आमाल करोगे, इबादत करोगे, दुआ करोगे, मुनाजात करोगे, शायद उसके बदले में तुम्हारे लिए अच्छाइयां लिख दी जाएं। तो ये है, ये हमारी तरफ का हुक्म होता है और हम ही रसूलों के भेजने वाले हैं। ये आपके परवरदिगार की तरफ, ये आपके परवरदिगार की रहमत है और यकीनन वो बहुत सुनने वाला और जानने वाला है। वो आसमान और जमीन और इसके दरमियान का परवरदिगार है। अगर तुम यकीन करने वाले हो, जिस तरीके से अब बाज़ दूसरे जो अदियान हैं उन्होंने जमीन के लिए अलग खुदा बनाया, आसमान के लिए अलग खुदा बनाया, चांद के लिए अलग खुदा बनाया, सूरज के लिए अलग खुदा बनाया, लेकिन हमारा ये नजरिया और अकीदा नहीं। अल्लाह एक है और वो सबका मालिक है। आसमान, जमीन, चांद, सूरज, सितारे, सब के ऊपर उसकी हुकूमत है और उसी के हुक्म से सब चल रहे हैं। उसके अलावा कोई खुदा नहीं है। वही हयात अता करने वाला है और वही मौत देने वाला है। वही तुम्हारा भी परवरदिगार है और तुम्हारे गुज़िश्ता बुजुर्गों का भी वही परवरदिगार है। लेकिन ये लोग शक के आलम में खेल तमाशा कर रहे हैं। जो अल्लाह को न मानने वाले अफराद या अल्लाह पर यकीन न रखने वाले अफराद होते हैं, मजाक उड़ाते हैं, इसको खेल समझते हैं, तमाशा समझते हैं इसको। लिहाजा आप उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान वाज़ह किस्म का धुआं लेकर आ जाएगा। इस सूरे का क्या नाम है? दुखान। दुखान अरबी में कहते हैं धुएं को। इसी आयत की बुनियाद पर इस सूरे का नाम पड़ा है कि ये जो रसूलुल्लाह का मजाक उड़ाने वाले या तबलीग की राह में रोड़े अटकाने वाले अफराद थे, इनके लिए कहा जा रहा है। रसूलुल्लाह को तसल्ली दी जा रही कि आप इनकी फिक्र ना करो। उस दिन इनको मालूम हो जाएगा कि जब दुनिया धुआं धुआं हो जाएगी, जब दुनिया धुआं धुआं हो जाएगी। अब वो कब दिन आएगा जब दुनिया धुआं धुआं होगी? उसके मुतालिक भी मुशरकीन के हरकत की बिना पर परवरदिगार ने अजाब नाजिल कर दिया और कहत पड़ गया। खेतियां खुश्क हो गईं, जानवर मरने लगे और इंसानों को फाकों से फिजाओं में धुआं नजर आने लगा। जब इंसान भूखा ज्यादा होता है तो क्या होता है? सामने धुआं दिखता है। जब भूख बहुत ज्यादा, इंसान भूखा प्यासा होता है तो इंसान क्या होता है? जब बहुत ज्यादा तकलीफ होती है तो सामने धुआं धुआं दिखने लगता है। तो उसी की तरफ इशारा है कि इन सारे अजाब की बुनियाद पर इतना लोग परेशान हो गए कि उनकी निगाहों में बिल्कुल जैसे देखते धुआं दिखता था उनको। पैगंबर इस्लाम से उन्होंने इल्तिमास की कि ये अजाब बरतरफ हो जाए तो हम ईमान ले आएंगे। अगर ये अजाब दूर हो जाए, जो हम फाकब कर रहे हैं, जो खेतियां हमारी बर्बाद हो रही हैं, जो भेड़ बकरियां हमारी मर रही हैं, ये जो सूखा पड़ा हुआ है, अगर ये सब खत्म हो जाए तो हम ईमान ले आएंगे। खुदा ने अजाब को हटा लिया लेकिन हस्ब आदत मुनहरिफ हो गए। ये हर दौर में हुआ है। जनाब सालेह के जमाने में, जनाब नूह के जमाने में, जनाब इब्राहिम के जमाने में पहले कहा ठीक है आप अगर ऐसा कर दो तो हम ईमान ले आएंगे, कर दिया, फिर गए।
और फिर सताने लगे, फिर परेशान कर, जनाब मूसा के दौर में। तो खुदा ने अजाब को जब हटा लिया तो फिर ये अपने उसी के ऊपर मुनरिफ हो गए और ईमान नहीं लाए। तो कुदरत ने पैगंबर को तसल्ली दी कि आप इनकी तरफ से अपना दिल छोटा ना करो, आप घबराओ नहीं, दिल छोटा ना करो, अब जो अजाब आने वाला है उसके वापस होने का कोई इम्कान नहीं, और उस वक्त इन्हें अपने हरकत का सही अंदाजा हो सकेगा, अपनी हरकतों का सही अंदाजा हो सकेगा। और वो कौन सा अजाब है, या तो हो सकता है दुनिया ही में इनको कुछ ऐसा दिखा दिया जाए, और या फिर वही कयामत वाला और आखिरत वाला अजाब है जो तमाम लोगों को ढाक लेगा कि यही दर्दनाक अजाब है। तब सब कहेंगे कि परवरदिगार इस अजाब को हमसे दूर कर दे, हम ईमान ले आने वाले हैं। भला इनकी किस्मत में नसीहत कहां, जबकि इनके पास वाज़ह पैगाम वाला रसूल भी आ चुका है, और उन्होंने उससे मुंह फेर लिया और कहा कि यह सिखाया पढ़ाया हुआ दीवाना है, अलयाज़ु बिल्लाह। यानी जब रसूलुल्लाह तबलीग के लिए निकलते थे और उनको बताते थे, समझाते थे, तो कहते थे ये तो कुछ नहीं, ये ट्रेंड किया हुआ दीवाना है, ये सिखाया पढ़ा हुआ हुआ दीवाना है, ये जो कह रहे हैं ये इन्होंने खुद से नहीं कह रहे हैं। खैर, हम थोड़ी देर के लिए अजाब को हटा लेते हैं, लेकिन तुम फिर वही करने वाले हो जो कर रहे हो। एक दिन आएगा जब हम सख्त किस्म की गिरफ्त करेंगे, गिरफ्त कहते हैं पकड़ को, एक दिन हम बहुत सख्त तुम्हारी पकड़ करने वाले हैं कि हम यकीनन बदला लेने वाले भी हैं। और हमने इनसे पहले फिरौन की कौम को आजमाया जब उनके पास एक मोहतरम पैगंबर आया कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार पैगंबर हूं, और खुदा के सामने ऊंचे न बनो, मैं तुम्हारे पास बहुत वाज़ह और रोशन दलील लेकर आया हूं, और मैं अपने और तुम्हारे रब की पनाह चाहता हूं कि तुम मुझे संसार कर दो। जब पैगंबर निकलते थे क्या करते थे ये लोग, पत्थर फेंकते थे, इतने पत्थर फेंकते ढक जाते थे, जनाब नूह के लिए मिलता है, जनाब जिब्राइल आते थे परों की हवा देते थे, और अगर तुम ईमान नहीं लाते हो तो मुझसे अलग हो जाओ। फिर उन्होंने अपने रब से दुआ की कि यह कौम बड़ी मुजरिम कौम है, तो हमने कहा कि हमारे बंदों को लेकर रातों रात चले जाओ कि तुम्हारा पीछा किया जाने वाला है, और दरिया को अपने हाल पर साकिन छोड़कर निकल जाओ कि यह लश्कर गर्क किया जाने वाला है। और हकीकत में यही हुआ कि जनाब मूसा अपने अफराद को लेकर निकल गए, और फिरौन और जितने भी फिरौनी थे सब के सब गर्क हो गए, तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। यही नतीजा होता है हुज्जत तमाम होने के बाद न मानने का, हुज्जत तमाम होने के बाद न मानने का। एक चीज बताई जा रही है, समझाई जा रही है, दिखाई जा रही है, आमतौर से घरों में वालिदैन होते हैं, बच्चे के साथ करते हैं, कहते हैं कि नहीं कहते हैं, बस आखिर में क्या कहते हैं, चल भाई ठीक, तू जान तेरा काम। अब ये होता है हुज्जत तमाम करना, बस अब आखिरी हद है। अब उसके बाद बच्चा क्या होता है, अब अगर तकलीफ में पड़ा तो वालिदैन जिम्मेदार, कहते हैं देख तुझसे मैंने पहले कहा था, मना किया था, और पहले मैंने बता दिया था कि नतीजा ये होने वाला है इसका। तो परवरदिगार आलम ने भी कुरान मजीद में इस तरीके से कई जगह के ऊपर बंदों को आगाह किया, होशियार किया, खबरदार किया है। इसके बाद की जो गुफ्तगू इंशाल्लाह वो आने वाले संडे में आपकी खिदमत में पेश की जाएगी। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन بسم الله الرحمن الرحيم انما يامر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر
وأقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونا من المهتدين. اعزائی گرامی، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو صدقہ جاریہ، کام تو ہم بہت کرتے ہیں لیکن کچھ کام ہماری زندگی اور موت کے بعد بھی ہمارے نام اعمال میں اضافے کا ذریعہ بن جاتے ہیں. مثلا مسجد میں آپ بیٹھے ہیں، تعمیر مسجد کرنا، اس میں مومنین کے لیے وسائل کو فراہم کرنا، پنکھا نہیں ہے، لائٹ نہیں ہے، جو بھی اس زمانے کی ضرورت ہے، عزاخانے ہیں، کتاب کی تالیف ہے، یہ سب چیزیں باقی رہتی ہیں اور اس کا ثواب ہمیں لمبے ٹائم تک ملتا رہتا ہے. پہلے کسی نے مسجد تعمیر کی تھی، بستی موسیٰ پیدا ہوئی، گرائی گئی، پھر سے بنی، اسے بھی اجر مل رہا ہے، آج بھی بنانے والے کو مل رہا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے زمانے میں بھی جو یہ خدمت کرے گا اسے بھی ملے گا. اس کے لیے بھی کچھ شرطیں ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ تعمیر مسجد اور خدمت مسجد کون کرے، اس کی بھی شرائط. اسی لیے یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، اس کا انتخاب کیا کہ کون لوگ کریں. لیکن اس سے پہلے کچھ مسجد کی عظمت کو سمجھ لیں. پیغمبر فرماتے ہیں جب ایک شخص گھر سے مسجد اور پھر مسجد سے گھر کی طرف جاتا ہے تو خدا کی جانب سے اس کے ہر قدم پر اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور 10 گناہ اس کے نام اعمال سے مٹائے جاتے ہیں اور 10 درجات بلند کیے جاتے ہیں. آپ گھر سے نکلے کاہے لیے؟ مسجد جانا ہے. مسجد سے نکلے کہاں جانا ہے؟ گھر جانا ہے، آفس جانا ہے، دکان جانا ہے. 10 نیکیاں آپ کے نام اعمال میں لکھی جائیں گی، 10 گناہ مٹائے جائیں گے. مولا متقیان کی بہت ہی مشہور حدیث ہے، میرے مولا فرماتے ہیں کہ مسجد میں بیٹھنا میرے لیے، مسجد میں بیٹھنا میرے لیے جنت میں بیٹھنے سے بہتر. شاید مولا وضاحت نہ کرتے تو بات نہ سمجھ میں آتی. مولا کہتے ہیں مسجد میں بیٹھنا میرے لیے جنت میں بیٹھنے سے بہتر ہے، اس لیے کہ جنت میں بیٹھنا میرے نفس کی خوشی ہے. جنت میں بیٹھنا میرے نفس کی خوشی ہے اور مسجد میں بیٹھنا میرے رب کی خوشی ہے، اس لیے بہتر کہ رب یہاں سے خوش ہوگا. جنت ہم چلے گئے اپنے نفس کو خوش کر رہے ہیں، ہم نے اپنے گھر کو خوب مزین کر لیا، ساری آرائشوں کو فراہم کر لیا، مسجد میں بیٹھے ہیں، عزاخانے میں بیٹھے ہیں، کروٹیں بدل رہے ہیں، نہ صحیح سے بیٹھنے کی جگہ. خدا نخواستہ ہم اپنی بات نہیں کر رہے ہیں، پوری دنیا کی بات کر رہے ہیں. ہمارے یہاں تو ماشاءاللہ سے یہاں پہ سارے وسائل موجود ہیں، ضعیف ہیں تو ان کے لیے کرسی ہے، اے سی ہے، پنکھے ہیں، لائٹ ہے، قالین ہے، سب کچھ. لیکن دوسری جگہوں پہ نظر ڈالیں تو کوئی وسائل نہیں. جب وسائل اچھے ہوں گے تو بہرحال نفس مطالبہ کرتا کہ بیٹھنے کی بھی جگہ اچھی ہونی چاہیے، یہ بھی ہونی چاہیے. پھر مولا فرماتے ہیں جو شخص مسجد کے ہمسائے میں رہتا ہو، پڑوس میں رہتا ہو اور گھر میں نماز ادا کرے، اس کی نماز قبول نہیں. جو آس پاس رہتے ہیں، قریب میں رہتے ہیں، تاکہ اللہ کا گھر آباد رہے. جو شخص، چھٹے امام فرماتے ہیں مسجد میں جایا کرو، یہ خدا کا گھر ہے. جو مسجد میں طہارت کے ساتھ آئے گا خدا اسے گناہوں سے پاک کر دے گا، یعنی گھر سے وضو کر کے آؤ. یہاں وضو خانے بنے ہیں، پیشاب کرنے کی جگہ ہے، سارے وسائل ہیں. مجبوری کا نام مہاتما گاندھی، لیکن یہ سب گھر سے کر کے آنا. گھر سے کر کے آئے تو کیا ہے، اللہ اپنے زواروں میں شمار کرے گا. آپ خانہ کعبہ کا طواف کرنے گئے، مسجد نبوی کا، رسول اللہ کی زیارت کی، آپ رسول کے زائر قرار پائے،
लेकिन यहीं बैठ के अल्लाह की ज़ियारत कर सकते हैं भावनगर में। कब? जब घर से वजू करके आए। फिर आप देखें पैगंबर फरमाते हैं जमीन पर मेरा घर मस्जिद है, जो अहले आसमान को इस तरीके से चमकता है जैसे जमीन वाले के लिए आसमान चमकता है। रात की तारीकी में आप देखें तो कैसा आसमान खूबसूरत और भला मालूम होता है, वैसे ही जमीन पे मस्जिद आसमान वालों के लिए चमकती है। अब कहते हैं कि इन्नमा यामिरो मसाजिद अल्लाह, अल्लाह ताला की मस्जिदों को आबाद करने वाले, तामीर मस्जिद करने वाले कौन लोग होना चाहिए, इनकी भी सिफत अल्लाह बता रहा है। ये सूरह तौबा है। कहता है कि इसके मुजाविर और खादिम तो वही लोग हो सकते हैं जो अल्लाह और रोजे आखरत को मानते हो, चाहे इमाम साहब हो, चाहे खादिम हो, चाहे ट्रस्टी हो, चाहे अंजुमने हो। इनकी शर्तें अल्लाह क्या बता रहा है? एक तो अल्लाह और आखरत पे यकीन हो, यानी ये भी काम आलतू फालतू लोगों से नहीं कराना है, दीन से कोई लेना देना नहीं। मालूम हुआ कि मस्जिद का खादिम है, ना उसको तहारत मालूम है, ना दीन मालूम है, ना मसला मालूम। कुरान कह रहा है, ये सूरह तौबा की आयत है। फिर कहता है अल्लाह के रोजे आखिरत पे यकीन रखता हो। तीसरी शर्त क्या? वाकीमुस्सलात, खुद भी नमाज कायम करता हो, पढ़ता हो। वातुस्ज़कात, ज़कात भी अदा करता हो, यानी खुमसो ज़कात का पाबंद इंसान हो। लम यख्शल्लाह, और अल्लाह के सिवा किसी से न डरता हो। आखिरत पर यकीन, नमाज को पढ़ता हो, खुमसो ज़कात अदा करता हो, समझे, लम यख्शल्लाह, और अल्लाह के सिवा किसी से न डरता हो। इन्हीं से यह तवक्को है कि ये सीधी राह चलेंगे। जब ये दीन पे खुद गामजन रहेंगे तो दूसरों को भी हिदायत करेंगे, लेकिन जब खुद ही बेदीन रहेंगे तो क्या करेंगे? पहली शर्त यह कि वो मब्दा मात पर यकीन रखता हो, यानी मुल्हिद न हो। दूसरी शर्त यह कि नमाज पर यकीन रखता हो, तारिकु सलात ना हो, नमाज ही नहीं पढ़ता। और क्या है? दीन का कायद बना हुआ है, रहबर बना हुआ है, इमाम साहब बना हुआ है, समझे। फिर दूसरी शर्त, नमाज पर यकीन रखता हो, तारिकु सलात ना हो, जकात खुम्स अदा करता हो, यानी हकुल्लाह गस्ब न करे। आप ये सोचें, फर्ज करिए हम खुम्स जकात निकाल ही नहीं रहे, मस्जिद के लिए कह रहे हैं कि लाइए खुम्स दे दीजिए, जकात दे दीजिए, जब हम ही नहीं पाबंद हैं तो हम उसको कहां से सही रास्ते पे इस्तेमाल करेंगे? तो ये भी शर्त है ऐसे लोगों के लिए। फिर कहते हैं कि हकुल्लाह गस्ब करने वाला ना हो, खयानत करके मस्जिद ना बनाए। मालूम हुआ किसी न किसी बहाने से मांग लिया और मस्जिद में लगा, इस सब का कोई अजर नहीं है। जाहिलिये मांग रहे हो, अगर आप न्याज के लिए मांग रहे हो, किसी मर्द मोमिन ने दस दिया है, वहां पे बचा है, तो फिर उससे पूछ लो, भैया बचा है, इसको क्या मैं मस्जिद में, मदरसे में या किसी और नेक काम में खर्च कर सकता हूं? नहीं तो वो जिसने जाहिलिये दिया है उसको तो अजर मिलेगा, लेकिन आप नहीं बचेंगे। लिहाजा जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं, ना ही इस्लाम में ना इसका कोई अजर मिलेगा, ना ही इस्लाम में मकाम व मर्तबा हासिल होगा। तीसरी शर्त, उसके दिल में खुदा का खौफ हो, किसी से न डरे, डरता हो। जिसने ये तीन शराइत पूरी की, वो तामीर मस्जिद और खिदमतें मस्जिद का हकदार है, और वो मुस्तहक अजर व सवाब है, इसके लिए अजीम अजर है। पैगंबर फरमाते हैं अगर कोई तामीर मस्जिद में हिस्सा ले, चाहे परिंदे के घोंसले के बराबर क्यों न ले, इतना सा ही क्यों न ले, तो एक घोंसला बनाने की मकदार ही क्यों ना हो, तो खुदा की जानिब से इसे जन्नत में घर आता होगा। जन्नत में एक घर, चाहे मस्जिद के परिंदे के घोंसले के बराबर हो। फिर पैगंबर फरमाते हैं जो शख्स इस रूए जमीन पर एक मस्जिद की तामीर करेगा, खुदाए ताला उस मस्जिद की जमीन के एक बालिश के सवाब के बराबर, यानी एक बालिश आपने बनाई मस्जिद, इतनी बड़ी मस्जिद है, लेकिन इतना आपने पैसा इसमें खर्च कर दिया कि एक बालिश से मस्जिद तामीर हो गई, तो परवरदिगार आलम 40,000 कदम सोने चांदी
लूलू जबरदस्त से बना हुआ एक शहर देगा जन्नत में। यहां इतना किया, अल्लाह कितना देगा? 40,000 कदम के बराबर सोने चांदी लूलू जबरदस्त से बना हुआ था एक शहर अता करेगा। छठे इमाम फरमाते हैं, जो शख्स दुनिया में एक मस्जिद तामीर करेगा उसके सवाब में खुदा वंदे ताला उसे आखिरत में जन्नत का एक घर देगा। फिर पैगंबर फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह ताला की मस्जिदों में से किसी मस्जिद में चिराग जलाए, अब आज न जलाने लगिएगा, चिराग का जमाना चला गया, अब लाइट का जमाना आ गया, मालूम हुआ कालीन बिछी है, मौलाना ने कहा चिराग जलाओ, लाके कालीन पे अगरबत्ती और मोमबत्ती रख दी और कालीन भी मालूम हुआ जल के राख हो गई, अब उसकी जगह इसने ले ली है। चिराग का मतलब है रोशनी करना मस्जिद में, अब चाहे इसके जरिए से हो, चाहे लाइट के जरिए से हो, चाहे इन्वेटर के जरिए से हो, चाहे सोलार के जरिए से हो, जिस जरिए से हो, तो जब तक इस चिराग की रोशनी इस मस्जिद में रहेगी, मलाइका और हामिलीन अर्श उसके लिए तलबे मगफरत करते रहेंगे। वन टाइम इन्वेस्टमेंट, जरा सा हमने किया तो रोज हमारा काम चालू है। पैगंबर फरमाते हैं, जो शख्स मस्जिद में, अब देखें ये आप लोग के लिए है, हम ये समझते हैं शायद ये सब काम खाली खादिम के लिए, जो शख्स पैगंबर फरमाते हैं मस्जिद में पंचशंबा गुरुवार और जुमे को झाड़ू लगाए और इस झाड़ू लगाने की गर्द इसके आंखों पे पड़े, जिस्म पे पड़े, तो अल्लाह ताला इसको बख्श देता। तो कभी कोई काम सवाब की नियत से भी कर लिया जाता है। इसीलिए आप देखें मासूमीन के हरम में यहां वहां जरी, यहां इतने खुद्दाम लगे, वहां मराजे कराम भी हाजिर होते हैं, क्यों? उस फजीलत की बुनियाद पर कि नहीं ये काम इन्हीं का नहीं है, ये हमारा भी है, हमें भी ये शरफ मिलना चाहिए कि मैदान महशर में हम आप कह सकें कि हमने भी मस्जिद में कुछ किया। और एक चीज ये भी हो जाए कि नहीं, कुछ काम ऐसे हैं जो गुरूर और तकबुर को कम किया करते हैं, उसमें ये भी शामिल है। आखिरी हदीस इस सिलसिले की कि अल्लाह कभी कभी ये चाहता है कि सारे अहले जमीन पर अजाब नाजिल कर दे और इनमें से कोई एक न बचे, मगर जब वो बूढ़ों को देखता है कि वो अपने पांव से नमाज के लिए जा रहे हैं और बच्चों के लिए देखता है, बच्चों को देखता है कि वो तालीम कुरान हासिल करने के लिए जा रहे हैं, तो इनसे अजाब को मुअख्खर कर देता, टाल देता, ताखीर कर देता। किनकी वजह? इन ज़ईफ़ों को। जैसे ये देखिए, जब ये घर से मस्जिद आते हैं और बच्चे घर से मदरसे जाते हैं, तो अल्लाह ताला जो है इनकी वजह से अजाब को देर कर देता। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, परवरदिगार इज़राइल को निस्त व नाबूद फरमा, परवरदिगार हमास लिबनान जो भी लगे हुए हैं परवरदिगार इनको फतह व नुसरत इनायत फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके अवान अनसार। बहरहाल आज 5 मिनट आपके पास हैं, गुज़िश्ता हफ्तों में आप हज़रात को टाइम नहीं दे पाया था, और अगर कोई सवाल हो आखिर में तो बिस्मिल्लाह जी, अगर कोई अभी जो बयान हो रहा था इससे मुतालिक या इसके अलावा कोई अगर कोई मसला है, कोई सवाल है, तो बिस्मिल्लाह जी, और अगर सवाल नहीं है तो मैं खुद 5 मिनट आपकी खिदमत बयान किए देता हूँ। देखिए अहकाम जितनी भी अहकाम की किताबें हैं मसले मसाइल की, इन तमाम मसाइल और अहकाम की किताबों में जो सबसे इब्तदाई और शुरू के मसले हैं वो तहारत के मसले हैं,
और इससे पहले भी बयान कर चुका हूँ आपकी खिदमत में कि इस्लाम ने तहारत के ऊपर बहुत जोर दिया है, जाहिरी तहारत भी और बातिनी तहारत भी। और बातिनी तहारत हासिल ही होती है जाहिरी तहारत की बुनियाद पर। अगर हम जाहिरी तौर पर तहारत को अहमियत नहीं दे रहे हैं तो फिर हम बातिनी तहारत की उस मंजिल में नहीं पहुंच सकते हैं कि जिस मंजिल में हमको इस्लाम देखना चाहता है, जिस मंजिल में कुरान हमको देखना चाहता है, जिस मंजिल में अल्लाह रसूल हमको देखना चाहते हैं। इसी वजह से हमको पहले मरहले में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको नजासात के तौर पर पेश किया गया, जिसको नजीसुल ऐन कहा जाता है कि देखो ये नजिस है, पेशाब है, पाखाना है, मनी है, मुर्दार है, खून है, कुत्ता है, सुअर है, शराब है, ये सब नजीसुल ऐन है। अगर आपने इनको छुआ तो आपको जरूरी हो जाता है आपके लिए कि आपको हाथ पाक करें। यहां तक कि अगर मुर्दा इंसान को छुआ तो आपके लिए गुस्ल वाजिब हो जाता है कि आप गुस्ल करें। फिर इसी के साथ साथ कुछ मुताहरात हैं जिनका तस्करा अहकाम में किया गया है कि जहां ये चीजें नजीस हैं इनसे बचना, इनसे परहेज करना, इनसे दूर रहना। वहीं देखो तहारत का तरीका क्या है, कौन कौन सी चीजें पाक हैं, जमीन है, सूरज है, पानी है, और जितनी भी चीजें मुताहरात में शुमार की गई हैं 12 के 12, इनमें सबसे जो अफजल है वो पानी है। और ज्यादातर जो तहारत का ताल्लुक है वो पानी से है, और खास तौर से जो इंसान तकरीबन हर इंसान हर रोज और हर वक्त जिसमें मुब्तला होता है पेशाब पखाना। तो इसमें जाहिर सी बात है कि हमारे यहां जो शिया फिका है उसके लिहाज से पेशाब की तहारत बगैर पानी के है ही नहीं है। अगर आप कहीं सफर में भी हैं, अब आप कहें क्या करें पानी मिल नहीं रहा था तो क्या करते, हमने मिट्टी का ढेला लिया था उससे तहारत कर ली थी। मिट्टी के ढेले से तहारत नहीं होगी, हां सुखा लिया जाएगा, आप सुखा सकते हैं पेशाब को लेकिन तहारत नहीं होगी। टिश्यू पेपर था, आपने टिश्यू पेपर से तहारत नहीं होगी, हां सुखा लिया उसको, कोई कपड़ा रख लिया या मसलन कोई और ऐसी कोई चीज, फिर भी आपको जब पानी मिल जाए तो आपको जगह तो वो पाक करना ही पड़ेगी, और बगैर उस जगह के यानी जो पेशाब का मकाम है उसे पाक किए आपकी इबादत यानी नमाज वगैरह सही नहीं होंगी। तो इस्लाम ने तहारत के ऊपर बड़ा जोर दिया, और ये जो तहारत नजासात और तहारत का बयान हुआ है इन्हीं में से ये वुजू, गुस्ल, तयम्मुम ये सब नमाज के मुकद्दमात के तौर पर रखे गए हैं। वजू को नमाज के मुकदमे के तौर पर रखा गया है, तयम्मुम को वजू के बदल के तौर पर रखा गया है, गुस्ल जिसको मुख्तलिफ नजासतों में या मखसूस तारीखों दिनों में उसे हमारे लिए मुय्यन किया गया है। तो ये सब तहारत के तरीके हैं और इन तरीकों से इंसान अपने को पाक रख सकता है, और ये जो तहारत होती है यही तहारत इंसान के बातिन को पाक करती है। क्योंकि जब जाहिरी तौर पर हम अपने को पाक रखेंगे, हम कोशिश करें कि हमारे जहन तक नजिस जजा ना जाने पाए, कोशिश करें कि जो हमारा लिबास हो कि ये नजिस ना हो, जो हमारी जगह है जहां पर हम बैठ रहे हैं लेट रहे हैं वो हमारी जगह नजिस ना हो। कभी कभी अब देखता हूं बड़ा अजीब सा लगता है, और रियायत हम लोग नहीं करते हैं, एक ओटला होता है उसके ऊपर जैसा गर्मियों का दिन है और कुत्ता जो है बैठा हुआ है, कुत्ता लेटा हुआ है, गर्मियों के दिन है, पसीना है, थोड़ी देर हुई अब वो कुत्ता चला गया। शाम को संडे का दिन हम आए मस्जिद में, मस्जिद में अभी तो देर थी और हम उसी होटल पे जाके बैठ गए जहां पे वो कुत्ता बैठा हुआ था, उसी जगह के ऊपर हम जाके आराम से जाके बैठ गए। अब गर्मी के दिन, एक तो उसका पसीना था वो तो खुश्क हो गया, अब हमारा पसीना निकला। अब जो हमारा, हां अगर कपड़ा आपका सूखा है और वो ओटला सूखा है तो फिर भी एक थोड़ा कहीं से कहा जा सकता है कि चलो फिर भी ठीक है। हालांकि
जहां कुत्ता बैठता है उसका कोई ना कोई रोवा तो जरूर गिरता है। तो रोवा तो समझते हैं ना, है? हाँ, ये जो रोवा होता है कुत्ता है, रुआणा, हाँ रुआणा सही, धुआणा रुआणा, तो वो तो जहां कुत्ता बैठेगा वहां रोवा जरूर उसका गिरेगा। अगर पसीना ना भी हो तो वो जो रोवा गिरा है वो रोवा आपके कपड़ों के साथ आएगा ही आएगा। और कुत्ते का रोवा, एक रोवा भी अगर आपके लिबास में है तो नमाज सही नहीं है। एक रोवा भी अगर कुत्ते का, जैसे आमतौर से खून के लिए है कि भाई इतना अगर खून है तो आपका चल जाएगा, आपका वो उस लिबास में अगर नमाज पढ़ना चाहो तो नमाज आपकी सही रहेगी। या इसी तरीके से अगर हलाल जानवर वगैरह हैं तो उनके अगर रोए वगैरह लग गए, जैसे बिल्ली वगैरह है तो रोवा वगैरह है, कोई वजह नहीं है। लेकिन ये जो है कुत्ते और सुअर का, अगर एक रोवा भी आपके जिसमें आ गया तो फिर ये नमाज सही नहीं होगी। इस तरीके से बहुत सी चीजें हैं कि जहां के ऊपर हम रियायत करना चाहिए और हम रियायत नहीं करते हैं। लिहाजा ये जाहिरी तहारत की तरफ हमको ध्यान देनी चाहिए, जाहिरी तहारत का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि जाहिरी तहारत ही से हमारा बातिन पाक होता है, हमारा नफ्स पाक होता है, हमारी रूह पाक होती है। बस टाइम पूरा हो चुका जी, 13 मिनट हो गए। हाँ तो दो मिनट बाकी हैं, 2 मिनट, 10 मिनट नहीं, 6:30 पे नहीं, 6:15 पे पूरा है। 6:23 पे तो अजान होती है। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है बारे इलाह इस मुख्तसर सी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हम सबको इल्म और अमल के जेवर से आरास्ता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारे इमाम के जहूर में ताजील फरमा। आप हजरात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम्द तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके मरहूमिन, उसके अलावा वो उलमा और मराजे और वो सारे मोमिनीन जो आज हमारे दरमियान में नहीं है उनकी अरवाह को बख्श दें।